यहाँ पर ये डॉक्टर कहता है, इतनी जल्दी में कहाँ जा रही हो, मेरे केबिन में आना। तभी नर्स कहती है, आप बुलाओ और मैं नाव, ऐसे कैसे हो सकता है। फिर ये डॉक्टर नर्स को लेकर अपने केबिन में जाता है और वहाँ नर्स से कहता है, तुम इतनी दूर क्यों खड़ी हो, मेरे पास आओ। और फिर अपनी गोदी में बैठा देता है और कहता है, अगर तुम्हें भी प्रमोशन चाहिए तो आपको मेरे साथ एक रात सोना पड़ेगा। अब आगे इस नर्स के साथ जो हुआ उसे देखकर तो आप दंग रह जाओगे, लेकिन उससे पहले देखते हैं कि दिन रात मेहनत करने वाले प्यारे पापा के लिए कौन कौन इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करेगा और कमेंट में ये इमोजी जरूर सेंड करना। तभी वहाँ वार्ड बॉय पुलिस को लेकर आ जाता है। तब नर्स इंस्पेक्टर से कहती है, सर ये डॉक्टर मेरे साथ जबरदस्ती कर रहा था और हमारे मना करने पर हमारी डिग्री कैंसिल करने की धमकी देता था। फिर पुलिस इंस्पेक्टर डॉक्टर को थाने ले जाता है